अब जमाई वो अब ठीक है हो जाती, जमाई ली मैंने, कुछ ऐसा तो कुछ नहीं कर दिया, कोई गुनाह हो गया, जमाई जमाई लेना एक नॉर्मल सी चीज़ है, आ गई तो आ गई है। वो जमाई भी जो है वो जब मैच रुका तब की बात है, ठीक है ले ली। अब उन्होंने माशाल्लाह सबने बना बना के व्यूज़ लिए, खूब पैसे बनाए माशाल्लाह। चलें कि मेरी वजह से किसी का भला हो गया, अच्छी बात है। तो ऐसी कोई मेरी नज़र में कोई ऐसी चीज़ नहीं थी। अब ज़ाहिर सी बात है मैच हार गए तो वो चीज़ का वो इस टॉपिक पे, क्योंकि वो क्वेश्चन सिर्फ क्रिकेट और उस पर बिल्कुल भी वेलकमिंग टू